भद्रक वासुदेवपुर पानपुर गांव राउत साहि भयावह अग्निकांड घटी अग्निकांड 14 परिवार 30 रु अधिक घर भस्मीभूत हो जाएगी। किछि क्षण मध्य घर को घर निआ व्यापी जाइतिला। निआ को आयत्त करने को 2टी दमकल बाहिनी को 4 घंटा समय लगिथिला। निआ लागिबार कारण जଣା पड़ी नहीं। तेबे एही अग्निकांड रे लक्षाधिक टंकार संपत्ति जली पड़ी जाइछि। विपन्न परिवार को सहायता प्रदान लगी ग्रामवासी दावी करिसेंति।